ਮੇਰੇ ਬੱਚੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ 4th ਗਣਿਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 5 ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 5.6 ਕਰਾਂਗੇ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚੋ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਰਾਜ ਦੇ ਮੰਮੀ ਜੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚੋਂ 800 ਦਿੱਤਾ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਪਤਾ ਕਰੋ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਸਮਾਨ ਗ੍ਰਾਮਾਂ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮਾਂ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਦੇਖੋ ਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਬੱਚੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਭਾਰ ਤੋਲਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ठीक है आलू देखो किन्ने तीन ग्राम तो लिया तो रहे किन्ने होने तीन किलोग्राम ही लैके आए होने किने आए होने तीन किलोग्राम ही लैके आए होने ठीक है अच्छा आप गोभी अठ सौ किलोग्राम तो लिया नहीं सकते किने ल होने अठ सौ ग्राम ही लये होने टमाटर पाँच सौ किलोग्राम तो हो नहीं सकते पाँच सौ किलोग्राम तो बहुत हो जाएंगे तो पाँच सौ ग्राम लने प्याज दो ग्राम तो मिलता ही नहीं तो कि लए होने किलोग्राम होने ठीक है बच्चों ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ ਮਿਰਚ 200 ਕਿਲੋ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਗੇ 200 ਗ੍ਰਾਮ ਲਿਆਏ ਹੋਣੇ ਹਲਦੀ 250 ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਗਾ ਬੱਚੋ 250 ਗ੍ਰਾਮ ਹੋਊਗਾ ਇਹ ਤੇ ਖੰਡ 5 ਗ੍ਰਾਮ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਬੱਚੋ ਉਹ ਤਾਂ ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਚ ਹੀ ਲੈਣੀ ਪਊਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਮਕ 1 ਗ੍ਰਾਮ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ 1 ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਬੱਚੋ ਦਾਲ 1 ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਹੀ ਹੋਊਗੀ चावल एक किलो दो किलोग्राम होगा बच्चों अच्छा अंगूर सात सौ किलो का की करेंगे बच्चों सात सौ ग्राम होगा जड़े मटर है पाँच सौ किलो का की करेंगे बच्चों ग्राम होगा पाँच सौ तो गुड़ बच्चों तीन किलोग्राम होगा बच्चों चाहपत्ती 500 ग्राम होगा बच्चों सोने का कड़ा 500 किलो तो बहुत हो जाता बच्चों तो की होजूगा पाँच सौ ग्राम होगा बच्चों कणक पच्ची ग्राम थोड़ी किलोग्राम से लैन गए उदा ठीक है अगे देखो हूँ की करना है बच्चों पता करो गाजर भार एक किलोग्राम 500 ग्राम है ठीक है तो इना देखो हूँ देखो एक किलो तो पाँच सौ ग्राम है इना देखो लड्डू का भार कि बच्चो एक किलो का है एक किलोग्राम है तो ग्राम कि बचो दो सौ ग्राम है है ना अगे देखो बैंगना का भार देखो बच्चो दो किलो है तो ग्राम, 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 ग्राम कि सौ ग्राम है कद्दू का भार देखो बच्चो दो किलो ग्राम है तो ग्राम कि दो सौ तो एक सौ तीन सौ ग्राम हो गया है ना बच्चों अगे देखो ਕਈ ਠਾ ਕੁਝ ਵਸਤੂਆਂ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਰ ਦਾ ਅਨੁਮਾਨ ਲਗਾਓ ਅਤੇ ਲਿਖੋ ਫਿਰ ਤਕਰੀ ਅਤੇ ਬੱਟੇ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਲ ਭਾਰ ਦਾ ਪਤਾ ਲਗਾਓ ਜਿਵੇਂ ਗਣਿਤ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਭਾਰ ਕਿੰਨਾ ਹੋਊਗਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 200 ਗ੍ਰਾਮ ਹੋਊਗਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਭਾਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦੀ 175 ਗ੍ਰਾਮ ਸੀ ਫਿਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ जिमें आप कह दीए भी तो कोई बैग हो गया तो जमैट्री होगी वो सारी चीज़ तुम लिख के, या तो घर जाओ तो मोबाइल का भार देख लिया आपका भार देख लिया आलू परे, ए, करे ओ परोल भार पता किता ठीक है इस तरह तुम्हें ये करना है अगर देखो चलो तालिका पूरी करनी है किलोग्राम किलो तो किलो ग्राम, किलो ग्राम ते ग्रामा देखो एक किलोग्राम से बच्चों हज़ार ग्राम होंगे ठीक है एक किलोग्राम बच्चों हज़ार ग्राम होंगे ठीक है तो देखो एक किलोग्राम तो किन्ने सात सौ ग्राम हो गए तो एक किलो हज़ार होंगे तो बच्चों हजार तो ये हो गए सात सौ सतारा सौ ग्राम हो गए इस तरह आप करना आपले एक किलोग्राम तो कितने ग्राम हो गए बच्चों पाँच सौ दो सौ ते सौ अठ सौ नौ सौ नौ सौ ग्राम हो गया बच्चों है ना तो आप कि हो सकता है ये उन्नीस सौ ग्राम हो गया बच्चों ठीक है होने की लिखा दो किलो ग्राम कि दो सौ दो सौ चार सौ ग्राम ठीक है तो कुल आप करिए पच्ची सौ ग्राम हो गया अगे देखो चलो दो तीन तीन किलो ग्राम अते ग्राम कि हो गया दो सौ तीन सौ तो तीन सौ पंजा ग्राम हो गया जो आप कुल करिए तीन हज़ार तीन ते सौ पाँ कि होंगे तीन हज़ार तीन सौ पाँह ग्राम ठीक है आ देखो एक किलोग्राम ग्राम किए पाँच सौ छे सौ सत सौ सात सौ ग्राम हो गया ठीक है तो आप हजार तो ये हो गया 700 सौ सतारा सौ ग्राम हो गया ठीक है अगर पाँच सौ तो 500 कि हो गया हज़ार हज़ार का बनता एक किलो बनता एक किलो ग्राम तो दो सौ तीन सौ तो ते साढ़े तीन सौ ग्राम तो कुल कि हो गया एक हज़ार तीन सौ ग्राम ठीक है बच्चों? ये एक्सरसाइज थोड़ी तो कंप्लीट ओके थैंक यू